87 multiplied by 39. Make the box. Next, 3 7s are 21. Write the table. 2 1. 9 8s are 72. 7 2. 3 8s are 24. 2 4. 8 9s are 72. 7 2. That this is very easy method. Okay. 3 7s are 21. Okay. 9 7s are 63. 9 7s are 63. Okay. Now 3 8s are 24. 9 8s are 72. Done. Now what we will do? We will extend this line. अब पता चला किसको ऐड करना है? अब ये चीज को ऐड करना है. तो नियर ऑनली इट इज 3. सो वी विल राइट 3. नेक्स्ट वी विल राइट 3 एंड वी विल शेप दैट 3. नाउ अब ये वाले पार्ट पर लोग आ गए. 6 प्लस 2 8 प्लस 1 9. अब ये पार्ट को भी आप शेप कर सकते हो. देन नाउ 7 प्लस 4 11 11 प्लस 2 13 13 का मतलब 3. 1 जो बचा है हम ऊपर कैरी ओवर करेंगे. ओके. 2 प्लस 1 3. नाउ वी गॉट द आंसर. अब हम यहां से स्टार्ट करेंगे. यहां से विल गो इन दिस वे. सो 3 3 9 3. देन वी गॉट द आंसर 3 3 9 3. इट्स वेरी इजी मेथड. अगर आप ये वाला करोगे तो बहुत इजी मेथड है. ओके. सो ट्राई दिस वन. बाकी के जो बचे हैं क्वेश्चंस वो आपको ट्राई करना है. नाउ पेज नंबर 281. कम टू पेज नंबर 281. हियर लेट अस प्रैक्टिस 6.7. दैट इज व्हाट प्रॉब्लम वी विल सॉल्व दिस. लुक टू द फर्स्ट क्वेश्चन. अ पैकेज कंटेन 245 स्वीट्स. A packet contain 245 sweets. एक packet में 245 sweets था. Find the number of sweets in 23 such packet. A packet means एक packet में 245 sweets था. तो ऐसे लिख सकते हैं number of sweets in one packet. 245. Then, so, हमें कितने का फाइंड करना है? 23. So, number of sweets in 23 packets. Okay. So, we can write here 245. Multiply by 23. Done. First, 3 5s are 15. 5 1 carry. 3 4s are 12 plus 1 13. 3 1 carry. 3 2s are 6 plus 1 7. Next number that is in the tens place. ये tens की place है इसलिए हमें यहाँ पे 0 लगाना होगा. Now 2 5s are 10. 0 1 carry. 2 4 is 8 plus 1 9. 2 2 is 4 plus 3 9. 5, 5 plus 0 5. 3 plus 0 3. 9 plus 7 is 16. 6 1 carry. 4 plus 1 5. So we got the answer 5635. So total number of sweets 23 packet equal to 5635. Now look to the next question. Second one. A bed cover cost is ₹565. Jitna question padha utna hum likhenge. Cost of
565. So find the cost of 15 such bed covers. अब हमें 15 का फाइंड करना है. So cost of 15 bed covers equal to multiply by 15. जब हमें 1 का दिया है और बहुत सारे का फाइंड करना है, we multiply. Okay? Now 5 5 is 25. 5 2 carry. 5 6 is 30 plus 2 32 2 3 carry. 5 5 is 25 plus 3 is 28. अब 1 लेंगे तो 1 कौन सी प्लेस में है? टेंस के प्लेस में है. सो वी विल पुट 0 हियर. 1 5 is 5 1 6 is 6 1 5 is 5 plus 3 5 plus 0 5 5 plus 2 6 7 8 plus 6 9 10 11 12 13 14 4 1 carry 5 plus 2 7 plus 1 8. So we got the answer 8 4 7 5. So we will write here total cost of 15 bed covers is equal to 8 4 7 5. Now third number, a truck can carry 96 bags of wheat. Bag of wheat. Number of bags. Number of bags. A truck carry equal to 96. Done. So number of bags. A truck means one truck. So number of bags, 32 trucks. 32 trucks carry is equal to 96 multiplied by 32. Now 2 6 are 12. So 2 1 carry. 2 9 is 18 plus 1 19. नेक्स्ट नंबर इट इज इन द टेंथ प्लेस 3, इसीलिए हम यहाँ पे एक जीरो रखेंगे वंस के प्लेस में, क्योंकि वी आर टेकिंग टेंथ प्लेस. 3 6 is 18 8 1 carry. 3 9 is 27 plus 1 28. So 2 plus 0 2 9 plus 8 17 7 1 carry. 8 plus 1 9 plus 1 10 0 1 2 plus 1 3. So we got the answer 3072. We will write here total number of bags carried by trucks is equal to this. Okay. Now next one. Next question number 4. 42 students of a class collect rupees 125 each for the sports day. एक बच्चे ने 125 रुपीस स्पोर्ट्स डे के लिए दिया, तो 42 स्टूडेंट्स अगर देंगे तो टोटल कितना हम कलेक्ट करेंगे? नाउ वी विल राइट मनी कलेक्ट बाय वन स्टूडेंट. एक स्टूडेंट ने कलेक्ट किया था रुपीस 125. मनी कलेक्ट बाय वन स्टूडेंट. नाउ मनी कितने स्टूडेंट ने कलेक्ट किया था? 42. मनी कलेक्टेड बाय
42 students equal to multiply by 42. Okay. Now look here. 2 5s are 10. So 0 1 carry. 2 2s are 4 plus 1 5. 2 1s are 2. 4 लेंगे. 4 tens की केस में है तो ones की केस में 0. 4 5s are 20. 0 2 carry. 4 2s are 8 plus 2 9 10. 0 1 here. 4 ones are 4 plus 1 5 plus 7. 0 5 plus 0 5 2 plus 0 2 5 5 2 5 0 rupees. Okay, so money, total money collected by 42 students is equal to 5 rupees 5250. Question number 5. Okay, this question is little bit different from the other question. Okay, read the question. The price of an electric fan is 5 rupees 584. Cost of one electric fan is equal to rupees 584. Done. Now, how much would it cost to buy 1 dozen of such fans? आपको यहाँ पे नेक्स्ट कोई नंबर नहीं दिया है मल्टीप्लाई करने के लिए. आपको बोला है 1 dozen ऑफ सच फैन. अगर हम 1 dozen खरीदते हैं तो क्या, हाउ मच कॉस्ट वी हैव टू पे. सो वी राइट हियर कॉस्ट ऑफ 1 dozen मीन्स कितना होता है. 1 dozen में कितना आता है 12. सो वी विल टेक हियर 12. Cost of 12 electric fans is equal to multiply with 12. So 2 4s are 8. 2 8s are 16. 6 1 carry. 2 5s are 10 plus 1 11. अगर हम next number ले रहे हैं that is 1, वो tens के place में, इसीलिए ones के place में 0. 1 4s are 4. 1 8s are 8. 1 5s are 5 plus this side. 8 plus 0 8. 6 plus 4 10. So 0 1 carry. 8 9 10. 0 again 1 carry. 5 6 7. So we have to pay 7008 rupees. So you can write the total cost of 12 electric fans is equal to 7008 rupees. Here you can read the symbol of rupees. Now the next one is, there are 28 coaches in a train. Ek train mein 28 coach means dibba hai train ka. Each coach contains 72 seats. Ek coach ke dibbe mein 72 seats the. What are the total number of seats in the train? Total number of seats हमें find करना है. So we will start with number of seat in one coach. एक coach का हमें पता होगा तो हम बहुत सारे का find कर लेंगे. That is 72. Okay? Now number of seats in 28 coaches. Total coaches कितना दिया हुआ है हमें 28. So we will multiply with 28. Now what is the total number of seats in the train? वो हम देखते हैं. Now
वी विल मल्टीप्लाई हियर, हमें क्या दिया हुआ है, नंबर ऑफ सीट इन वन कोच, एक कोच में 72 सीट्स थी, तो 28 कोचेस की फाइंड करनी है, इसलिए वी आर मल्टीप्लाई 8 टू जा 16, सो 6 वन कैरी, 8 7 जा 56 प्लस 1 57, नेक्स्ट नंबर दैट इज इन द टेंथ प्लेस, वो लेने से पहले हमें पंच के प्लेस में 0 लगाना होगा, सो 2 टू जा 4 एंड 2 7 जा 14, प्लस की साइन, 6 प्लस 0 6, 7 प्लस 4 11, 5 प्लस 4 9 प्लस 1 10, 0 1 carry, 1 प्लस 1 2, सो 2016 इज द आंसर. Here you have to write total number of seats in 28 coaches equal to 2016. Seventh number. A cartoon contains 68 books. A cartoon means one cartoon. So we will write number of books in one cartoon is equal to 68. So number of books in 64 cartoons equal to multiply by 64. Done? Now, try it by yourself. 4 eggs are 32. So, 2, 3 carry. 4, 6 are 24. Plus 3, 25, 26, 27. Before taking 6, 6 tens ki place mein hai, toh 1's ke place pe 0. 6 eggs are 48. 8, 4 carry. 6, 6 are 36. Plus 4, 40. Plus ki sign. 2 plus 0, 2. 8 plus 7, 15. 5, 1 carry. 2 plus 1, 3. 4 will remain as 4. So we got the answer 4352. Means 4352. So you can write here total number of books in 64 cartoons equal to 4352. Next question. In this question number 8, you have to frame your own sentence. आपको अपने से sentence को form करना है. Okay. Ram, नहीं, sorry. You can write here. Cost of one pen is equal to 36. So you can find the cost of 14 pen is equal to into 14. Okay, so 4, 6 are 24, 4, 2 carry, 4, 3 are 12, 13, 14, for 1 when we will take, we will put 0 because it is in the tens place, 1, 6 are 6, 1, 3 are 3, plus the sign, 4, 6 plus 4, 10, 0, 1, 3, plus 1, 4, plus 1, 5, so 504, so you can write here. No. What you have written the answer, but हमें क्या करना है? Question form करना है. ये multiply करके आप यहाँ पे answer लिख सकते हो. 504. अब हम sentence print करते हैं. Cost of one pen is 36. Find the cost of 14 such pen, 14 such pens. Then हमने answer भी find कर
क्वेश्चन भी लिखा है, हमें लिखना क्या है, ये लिखना था, और हमने पहले सॉल्व करके आंसर फाइंड किया, आंसर हम ऊपर लिख लेंगे, और फिर ये क्वेश्चन लिखना है, कॉस्ट ऑफ वन पेन इज 36, फाइंड द कॉस्ट ऑफ 14 सच पेन। कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइन्थ नंबर, यू हैव टू ट्राई बाय योरसेल्फ, सो वी विल डू क्वेश्चन नंबर 10। सरला कैन टाइप 72 वर्ड्स इन अ मिनट, सरला 1 मिनट में 72 वर्ड्स वो टाइप करती थी, हाउ मेनी वर्ड्स कैन सी टाइप इन 46 मिनट, तो वो 46 मिनट में कितने वर्ड्स को टाइप करेगी, सो वी विल राइट हियर नंबर ऑफ वर्ड्स, सरला टाइप इन 1 मिनट इज इक्वल टू 72, सो नंबर ऑफ वर्ड्स सी टाइप इन 46 मिनट is equal to multiply by 46. Okay? Now, 6 2's are 12. 2, 1 carry. 6 7's are 42 plus 1, 43. 4 10's ke place mein hai, isliye we will put here by 0. 4 2's are 8. 4 7's are 28. Plus 6 7. 2, 8 plus 3, 11. 1, 1 carry. 8 plus 4, 12 plus 1, 13, 3 plus 1, so 2 plus 1, 3, we got the answer 3312 words, so total number of words, C type in 46 minutes, is equal to 3312. Now, come to page number 283, that is exercise. First question, MCQs. Multiple choice question. Now, first one, the cost of a book is 78 rupees. एक बुक का कॉस्ट 78 है, द कॉस्ट ऑफ 12, अगर हमें 12 का फाइंड करना है तो कौन सा ऑप्शन चूज करेंगे, फर्स्ट 78 प्लस 12 और बी 78 माइनस 12, सी 78 मल्टीप्लाई बाय 12। हमें 1 का दिया है, बहुत सारा का फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लीकेशन, तो 78 मल्टीप्लाई बाय 12, दैट इज सी 1 वी विल टेक। सेकेंड, हाउ मेनी व्हील्स डू यू नीड फॉर मेकिंग ट्राई साइकिल, ट्राई मीन्स जिसमें 3 चक्के होते हैं, ओके 3 व्हील्स होते हैं साइकिल में, 6 ट्राई साइकिल्स में कितनी व्हील होगी, तो हम क्या करेंगे, ट्राई मीन्स 3 हमें पता चल गया, तो 1 साइकिल में 3 थी, तो 6 साइकिल में क्या होगा, 6 3 जा 18, ओके। नाउ एक 1 पेंसिल कॉस्ट इज रुपीज 5, एक पेंसिल का कॉस्ट हमें पता है 5, 8 पेंसिल का कॉस्ट कितना होगा, 8 5 जा 40। नाउ 6 प्लस 6 प्लस 6 प्लस 6 कितने टाइम्स 6 है, 4 टाइम्स क्या है 6, सो 4 मल्टीप्लाई बाय 6। नेक्स्ट 111 इंटू डैश इंटू 0 इज इक्वल टू 0, अब हमें पता है, हमें मल्टीप्लीकेशन रूल्स पता है कि अगर हम जीरो के साथ कुछ भी मल्टीप्लाई करें तो हमारा जो प्रोडक्ट होगा, आंसर होगा, वो भी जीरो होगा, सो प्रोडक्ट जीरो है तो हमें नंबर में जीरो मल्टीप्लाई करना होगा, सो वो प्रोडक्ट विल बी जीरो। नेक्स्ट फिल इन द ब्लैंक्स, 73 मल्टीप्लाई बाय डैश गिव्स यू 73, 73 में हम 1 मल्टीप्लाई करेंगे, if we multiply 1 with any of the number, our answer will be the number itself. Now, the reason obtained on dash is called the product. हमें कौन addition, subtraction या multiplication
कैंसर को क्या बोलते हैं? एडिशन कैंसर को हम बोलते हैं सम, सब्ट्रैक्शन कैंसर को बोलते हैं डिफरेंस एंड मल्टीप्लीकेशन कैंसर को प्रोडक्ट. सो दिस इज राइट हियर मल्टीप्लीकेशन. नाउ थर्ड वन, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ दैट ओवर एडिशन होल्स इन मल्टीप्लीकेशन. मल्टीप्लीकेशन जो प्रॉपर्टीज हमने की है एडिशन वाली वो हम किसमें करते हैं? मल्टीप्लीकेशन में हम करते हैं, मल्टीप्लीकेशन. ओके, मल्टीप्लीकेशन इज अ डैश एडिशन, रिपीटेड एडिशन. मल्टीप्लीकेशन क्या है? रिपीटेड एडिशन है. ओके, ट्रू फॉल्स. क्वेश्चन नंबर सी, द प्रोडक्ट ऑफ एनी वन एनी नंबर एंड वन इज ऑलवेज जीरो, फॉल्स. अगर हम वन के साथ नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो अवर प्रोडक्ट इज द नंबर इटसेल्फ. सो फर्स्ट वन इज फॉल्स. नेक्स्ट, इन अ मल्टीप्लीकेशन द नंबर टू बी मल्टीप्लाइड इज कॉल्ड मल्टीप्लीकेट. ट्रू, जो नंबर को हम मल्टीप्लाई करते हैं उसको हम बोलते हैं मल्टीप्लीकेट. ओके, द नंबर टू इन अ मल्टीप्लीकेशन द नंबर टू बी मल्टीप्लाइड इज कॉल्ड द मल्टीप्लीकेट. द प्रोडक्ट ऑफ टू और मोर नंबर रिमेन्स द सेम व्हेन द ऑर्डर इज चेंज्ड. ओके, अगर हम टू इंटू थ्री लें या तो हम थ्री इंटू टू लें, इन बोथ द केस वी आर गेटिंग सिक्स. हमने यहाँ पे ऑर्डर चेंज कर लिया है बट अवर आंसर रिमेन्स द सेम. सो थर्ड वन इज ट्रू. फोर्थ वन, टू मल्टीप्लाई बाय द गिवन नंबर बाय 200, 300, 500 कंटिन्यू. वी डिवाइड द गिवन नंबर बाय 2, 3 एंड 9 एंड पुट जीरोस टू द राइट ऑफ द डिविडेंड. फॉल्स. हम ऐसे नहीं कर सकते हैं कि पहले हम ले लिए, टू से मल्टीप्लाई कर लिए, फिर थ्री से मल्टीप्लाई कर दिए और जीरो को रख दिए. नो, वी कैनॉट डू दिस. अवर आंसर विल बी रॉन्ग. एंड द डी वन इज मैच द फॉलोइंग. ये आपको अपने से करना है, इट्स वेरी इजी. ओके, ये आपको करना है अपने लर्न वेल में. सो हियर वी आर फिनिशिंग अवर चैप्टर दैट इज मल्टीप्लीकेशन चैप्टर. वी हैव फिनिश्ड अवर exercise and the chapter here, chapter number 6. You have to do the tables, you have to learn the tables. Okay, और सारे methods को आपको practice करते रहना है. Now, in the next video, we will do chapter 8, that is fraction. Table आपको learn करना है, रोज आपको tables लिखने हैं और जितनी exercise मैंने करवाई है वो notebook पे लिखना है. And same is given your activity book, तो साथ में आपको activity book का भी करना है. Thank you, bye.